भी नहीं। कई बार लोग जानबूझकर आग लगाते हैं। आप सोचिए, साल 2021 के एक स्टडी ने रिवील किया है कि 25% फायर डिलाइबरेट एरसन के कारण होता है। एरसनिस्ट के मोटिव इंश्योरेंस फ्रॉड, रिवेंज या डिस्ट्रक्शन का मजा लेना। लेकिन पिक्चर यहाँ खत्म नहीं होती। क्लाइमेट चेंज सबको और वर्स बनाता है। कैलिफोर्निया का टेम्परेचर हर साल बढ़ रहा है और रेनफॉल हर साल कम हो रहे हैं। इसका सीधा मतलब ज्यादा सूखी मिट्टी, ज्यादा ड्राई ट्रीज और ज्यादा बढ़ाने वाले फायर्स।